सो so, मैं डॉक्टर सीनियर फ्रॉम हॉस्पिटल सो इधर नांदेड़ में आज प्रेस मीट होने का एक इम्पोर्टेंट एक केस डिस्कशन के लिए सो ये ये केस पेशेंट में क्या इम्पोर्टेंट डिस्कशन है बोले तो श्रीकांत बोल के यंग एज अराउंड ट्वेंटी फाइव एक्सीडेंट से अपने नांदेड़ हॉस्पिटल को आए थे सो उधर इंसिडेंटली उनको क्या स्कैनिंग पूरा करने के बाद एक्सीडेंट के वजह से स्कैनिंग करने के बाद उनको क्या पता चला बोले तो अंदर एक ट्यूमर है बोल के पता चला सो पता चलने के बाद वो पूरे इन्वेस्टिगेट करने के बाद हमारे रेफर करे सो हम केस टेकअप करने के बाद सो एम आर आई सब कराए सो क्या रिक्वायर्ड इन्वेस्टिगेशन सब करने के बाद क्या मालूम हुआ बोलते ट्यूमर अंदर पाने पानी बहने जगह पे है उसको क्या बोलते बोलते वेंट्रिकल्स बोल के बोलते हैं सो so, वेंटिकल्स के अंदर सी एस एफ बोले तो ब्रेन कभी तो भी आपको सी एस एफ के अंदर फ्लोट रहता रहता है सो वो सी एस एफ किधर से आने का जगह रहता है उधर से आप बड़ा ट्यूमर है बोल के माना सो so, ये सर्जरी बहुत चैलेंजिंग केस है बिकॉज ट्यूमर अंदर डीप सीटेड है और क्रिटिकल एरिया पे लोकेटेड है एंड अगर सर्जरी करना बोले तो हम वो सी एस एफ वो रास्ते पे जाके अंदर सी एस एफ पानी जाके एरिया में जाके वो ट्यूमर निकालना पड़ता है सो so, ये केस में हम किसका सपोर्ट इक्विपमेंट सपोर्ट क्या लिए है? बोले तो इक्विपमेंट हम रोबोटिक असिस्टेंट न्यूरो सर्जरी बोल के बोलते सो so, हमारे हैदराबाद में फर्स्ट रोबो हम ही शुरू करें सो so, ये शुरू करने के बाद ये रोबो को सपोर्ट लेके हम ये सर्जरी करने के बाद ऑलमोस्ट विदाउट एनी डेफिसिट्स बोले तो पेशेंट को कुछ भी हाथ पैर नहीं गिरे जैसा सो so, स्पीच कुछ भी डिस्टर्बेंस नहीं आया जैसा सब करके कंप्लीट एक्सीशन ऑफ ट्यूमर करे बिकॉज ऑफ रोबो के हेल्प के वजह से सो so, ऐसे केसेस बहुत रेयर केसेस है बिकॉज ये सर्जरी करने के बाद पेशेंट का हाथ पैर वीकनेस आने का स्पीच जाने का और कोमा में चल जाने का चांसेस बहुत रहते हैं बट बिकॉज लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है सो हम सब ये, यूज करके ऑलमोस्ट ट्यूमर पूरा निकाल के पेशेंट आपके सामने है इस परफेक्ट एंड फिट एंड बैक टू दी नॉर्मल प्रीवियस कैसा है वैसा करके सब की जाए थैंक यू श्रीकांत धन्यवाद मजा नाव है दररोज ब बैंसाहून येणं जाणं करतो गाडीवर एक एक दिवस येताना मला अचानक चक्कर येऊन पडलं खाली चक्कर येऊन पड पडल्यानंतर लगेच म्हणजे डॉक्टर श्रीनिवासन अंदेवार सरकडे गेलो आणि तिथं सी टी स्कॅन एम आर आय हे सगळं काढलेत त्या त्यामध्ये कळलं की ब्रेन ट्युमर आहे म्हणून तर लगेच सरांकडे गेलेत गेले यशोदा हॉस्पिटलला गेल्यानंतर सरांनी बघितलेत आणि सरांनी ऑपरेशन केलेत म्हणजे आता काहीच त्रास नाही आता एव्हरीथिंग फाय